अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम आपको सुज़ुकी बुलान यानी कि सुज़ुकी रावी सुज़ुकी बुलान जितने भी मॉडल आए हैं सन 1986 के बाद, अब 2018 चल रही है, इस तक के जितने भी मॉडल हैं उनमें स्टीयरिंग बॉक्स शायद यही एक तरह का है। जितने मॉडल भी आते हैं इन गाड़ियों में तो इसके अक्सर इसके ये बैरिंग के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहती है। ये बैरिंग टूट जाते हैं तो ये इसकी जो कंघी है ये भी ख़राब हो जाती है। आपको ये देखें, बाज़ बैरिंग टूट गए तो उसमें क्या चीज़ डाल देते हैं। ये बैरिंग इसमें डले होते हैं, छोटा बैरिंग जो इसका आता है ये वाला, ये देख लें, इसमें ये बैरिंग डला होता है तो ये बैरिंग टूट जाता है अक्सर। यहाँ से ये जगह ख़राब हो जाती है। अब इसके ऊपर हमने ये दूसरा बैरिंग चढ़ा दिया है। इसका भी मैं आपको नंबर बता दूंगा कि इसका क्या नंबर। आपने अगर आपके ये जगह ख़राब हो जाए, ऊपर की वो जगह ख़राब हो गई थी तो हमने उसको खराद वाले से थोड़ी टूल लगवा के नीचे करके तो ये वाला बैरिंग इसमें डाल दिया। तो अगर आपकी गाड़ी में भी ये स्टीयरिंग में, अक्सर ये गाड़ियों में स्टीयरिंग की प्रॉब्लम आ रही हैं, ये सुज़ुकी रावी सुज़ुकी बुलान, इसमें ये प्रॉब्लम हर वक्त रहती है। तकरीबन जो न्यू आई हैं उनमें भी ये प्रॉब्लम आ रही हैं। तो बाज़ मैकेनिक हज़रात क्या करते हैं कि ये बैरिंग डाल देते हैं उसकी जगह निकाल कर। तो ये आप ऐसा ना करें, तो ये वाला बैरिंग ना डालें इसमें। तो आप इसमें जब भी बैरिंग डालें, इसका मैं आपको नंबर भी दिखा देता हूँ। इसका नंबर इस तरह से नज़र नहीं आ रहा, बहुत छोटा है। तो ये इसका नंबर है 6202। ये बैरिंग आप ना डालें तो ये बैरिंग, इस बैरिंग की वजह से आपका स्टीयरिंग बहुत ज़्यादा भारी हो जाएगा और गाड़ी इधर उधर नहीं मुड़ेगी। तो एक ये बैरिंग, जब ये दोनों ख़राब हो जाएं तो दोनों ये बैरिंग आप डाल सकते हैं इसमें। तो ये टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है तो चलिए इसको शुरू करते हैं। अब इसको जोड़ेंगे, हम आपको दिखाएंगे कि कैसे इसको जोड़ना है और इस बैरिंग का क्या नंबर है ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। जी तो फ्रेंड, तो इस बैरिंग की ये वजह है, ये हम इसको अब जोड़ेंगे इसको आपस में। ये देखें, इसकी ये कंघी जो है ये बिल्कुल ठीक है, इसकी ये आर्म है तो यहाँ से भी ये बिल्कुल साफ़ है, यहाँ से भी ये इसकी भी ये बिल्कुल ठीक है। ये इसका ये वाला बैरिंग है, ये नीचे डालेंगे इसको, यहाँ अंदर इसमें डलता है ये बैरिंग। तो इसको हम इसको यहाँ नीचे डाल देंगे इसको, ये देख लें। तो इसके बाद यहाँ नीचे इसको डालने के बाद को हम ऊपर रखेंगे। ये आप इसमें इस तरह से डाल के ऊपर, आपने इस चीज़ को नीचे लाजमी देख लेना है कि आपका बैरिंग नीचे सीधा हो बिल्कुल यहाँ तक। यहाँ अंदर आपने देखना है इसमें, इसका जो अंदर बैरिंग हमने डाला है इसमें वो सीधा हो बिल्कुल नीचे। सीधा रख के उसको ऊपर, इसका ये जो नट लगता है ये आपने इसके ऊपर लगा देना है ऐसे। ये सबसे पहले, ये सब चीज़ें जोड़ने से पहले आपने इसकी ये चीज़ एडजस्ट कर लेनी है। ये जो इसका मेन स्टीयरिंग रॉड है, तो फ्रेंड इसको मैंने एडजस्ट किया है। यहाँ पर जो बैरिंग मैंने आपको बताया था, देखें ये बैरिंग है। आप जब भी अगर बैरिंग ख़राब हो जाए या टूट जाए या इसकी ये जगह ख़राब हो जाए जो मैंने आपको बताई थी जहाँ पर बैरिंग चढ़ता है, तो आप ये बैरिंग ना डालें कभी भी। आप खराद वाले के पास जाएं, ये वाला बैरिंग डालें आप अपने इसमें। ये इसका नंबर है 30-20-2। ये आप देख लें ना, 30 और 20 ये दो, ये नंबर है इसका। अब ये वाला बैरिंग इसमें डालें तो ये काफ़ी अर्सा चलेगा और स्टीयरिंग भी आपका ठीक होगा, बिल्कुल लूज़ होगा और स्टीयरिंग आपका सख्त नहीं होगा। आप जब भी डालें ये बैरिंग डालें आप। अगर आपको कोई बात समझ ना आए कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं आपको कमेंट बॉक्स में इंशाल्लाह इसका जवाब दूंगा आपने कैसे इसको सेट करवाना है। तो ये मैंने एडजस्ट कर दिया। एडजस्ट करने के बाद इसमें ना इस तरह प्ले हो, ना इस तरह से प्ले हो, ना ये ऊपर हो। तो ये हाथ से आराम से इस तरह से घूमे। तो दोनों साइड से ये इस तरह हो गए। अब इसके अंदर ये इसका हम बाकी सामान लगाएंगे। इसको आपने
जैसे ही आप इसको टाइट करें यहाँ पर इसको एडजस्ट कर दें। इसको टाइट करना आपने ज़रूरी है, ये नहीं भूलना आपने। मेन चीज़ ये चीज़ है जी, आपको मैंने इसलिए ये वीडियो बनाई कि आप जब भी ये करें आप बेरिंग ये वाला ना डालें गाड़ी में कभी भी। तो अब इसको हम एडजस्ट करने के बाद इसका रॉड लगाएंगे बीच में। इसको आपने यहाँ पर सेंटर में कर देना है, ये देखें यहाँ बिल्कुल बराबर करके इस तरह। इसके बाद आपने इसको यहाँ पर इसके अंदर डाल देना है, इसको ये देख लें, इसके रॉड को डालेंगे और इसको आपने बिल्कुल सेंटर में रख के, ताकि इसकी ये चीज़, ये वाली जो बीच वाला इसका ये धंधा है, ये इसके बराबर आ जाए। ये देख लें, ये देखें, ये चीज़ बिल्कुल बराबर हो जाए। ये देखें, इस तरह से रख के आपने यहाँ पर इसको डालना है यहाँ। ये देखें, अब ये देखें, ये चीज़ और वो चीज़ें आपस में बिल्कुल बराबर हैं। उम्मीद करते हैं ये आपको इसकी समझ आई होगी। अगर आपको कोई चीज़ समझ ना आई हो वो तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर पूछें, हम आपको इसका हल ज़रूर बताएंगे, कोई चीज़ आपको समझ ना आ रही हो। ये देख लें, इस तरह आपने बराबर रख के इसको अंदर डाल देना है। उसके बाद इसके ऊपर एडजस्ट होता है ये आपने इसको यहाँ पर इस तरह से लगाना है। एडजस्ट के बाद आपने इसको सिलिकॉन लगा के ऊपर इसको वापस लगा देंगे। यहाँ पर सिलिकॉन लगानी है आपने, ताकि जो इसमें आपने ऑयल डालेंगे उसकी वजह से लीकेज ना हो इसमें। ये देखें, इसके बाद यहाँ ऊपर यहाँ रखने के बाद ये यहाँ तक ऐसे करने के बाद आपने इसके 10 नंबर के ये बोल्टें ये लगा दें और उसके बाद इसको एडजस्ट करेंगे यहाँ से। ये इसके टाइट करने के बाद आपने इसके ऊपर ये लगा दें। इसको अभी आपने मुकम्मल टाइट नहीं करना, बाकी जो 10 के बोल्ट हैं आप इनको टाइट कर दें, कोई मसला नहीं है। उसके बाद आप इसको डालें, इसका ये निशान मैं आपको दिखा दूँ। आपने इसको आर्म को कैसे डालना है, इसके स्टीयरिंग आर्म होता है, यहाँ पर इसका निशान बना होता है। आर्म को आपने डालना है ऐसे है, ये देख लें इस तरह से। ये उल्टा, ये जो साइड है इसकी, ये वाली, ये उसकी इस तरफ जाएगी। ये जो ऊपर ये निशान बना है, ये देख लें, ये कट, ये लाइन नज़र आ रही है आपको, ये लाइन आपने ऊपर की तरफ रखनी है। ये देख लें, ये लाइनें बिल्कुल साफ नज़र आ रही हैं आपको। अब ये लाइनें और यहाँ पर भी ये लाइनें हैं, ये देख लें, स्टीयरिंग की ये लाइन है, इनको आपस में आपने बराबर करके यहाँ पर डालना है। ये देख लें, ये बराबर है, यहाँ पर इनको डाल के इसके ऊपर इसका आपने नट वापस लगा देना है यहाँ, और उसके बाद इसको एडजस्ट करना है।
ये तो बाद में टाइट होगा, इसको आपने मुकम्मल अच्छे तरीके से टाइट कर देना है और इसको हाथ से इस तरह से घुमाना है। ये देखें, ये बिल्कुल आराम से हाथ से इस तरह से ये घूम रहा हो और इसको एडजस्ट यहाँ पर, इसमें प्ले नहीं होनी चाहिए बहुत ज़्यादा यहाँ से। और यहाँ की ये जो स्टीयरिंग के अंदर प्ले आती है कहाँ से ख़त्म होगी, अपने कहाँ से टाइट करना है ये देख लें, यहाँ से, यहाँ से आपने इसको टाइट करना है। ये देखें, इसको मैं हाथ से इधर उधर घुमा रहा हूँ और बिल्कुल ये फ्री आ जा रहा है इधर उधर। तो स्टीयरिंग जब इस तरह से हो तो इंशाल्लाह आपका स्टीयरिंग बिल्कुल ठीक होगा और उसमें प्ले भी नहीं होगी, तो गाड़ी भी आपका स्टीयरिंग भी जो लूज़ रहेगा वो। तो स्टीयरिंग मुकम्मल होने के बाद आपने इसके अंदर गियर ऑयल डालना है, यानी कि जो गाड़ियों के गियर में ऑयल डलता है वही इस स्टीयरिंग बॉक्स के अंदर भी डलेगा। तो बहुत ज़्यादा नहीं डालना, आपने इसको चेक कर देना है कितना, आधे लीटर से भी तकरीबन कम डलता है इसमें। तो यहाँ इसमें आपने गियर ऑयल लाजमी डाल दें, गियर ऑयल आपने आधे लीटर से कम डालना है। ये देख लें, ये गियर ऑयल है आपके पास, जो भी गियर ऑयल, ज़रूरी नहीं है कि यही हो आपके पास, लेकिन गियर ऑयल आप इसमें ज़रूर डालें, आधे लीटर से थोड़ा कम। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।